मैंने इसमें 1 चम्मच अदरक का रस और 1 बड़ा टुकड़ा गुड़ का डाला है, साथ में थोड़ी सी अजवाइन और घर की हल्दी डाली है। अब देखिए ये सूखना शुरू हो गया है। अब इसको आप गैस बंद करके इसी तरीके से हिलाते रहिएगा। थोड़ी ही देर में ये एक शक्कर की तरह बन जाएगी, यानी गोलियां हो जाएंगी इसकी। इसको ऐसे ही हिलाते रहिए, ये सूखना शुरू हो जाएगा। मैंने इसके नीचे गैस नहीं जलाई है, गैस जलाकर इसको पिघलाया और अब इसको मैं ऐसे बार बार घुमाकर सूखा कर रही हूँ, जैसे शक्कर बनाते हैं ना, बिल्कुल सेम प्रोसेस। देखिए ज़्यादा हिलाने की वजह से ये सूखना शुरू हो गया है। मैं फिर से बता रही हूँ कि मैंने इसके नीचे गैस नहीं जला रखा है। जैसे ही सूख जाएगा आप इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बना लीजिए और गोलियाँ बनाकर देखो अब इसकी शक्कर बन गई है। ये देखिए सूख गया है, ये देखिए ये सूख गया है, ये देखो गोलियाँ बन गई ना। आप इसकी ये छोटी छोटी सी गोलियाँ बनाकर शीशी में भर सकती है। ध्यान से देखिए ये पूरा सूख गया है। ये छोटी छोटी गोलियाँ आप इसकी दबाकर छोटी छोटी अच्छे से बंद करिए। गरम है अभी तो, इस तरीके से शक्कर बन जाएगी। तो आप इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बनाकर एक शीशी में भर के रखिए। धंसका होता है, आपको खांसी आती है, बड़े आराम से आप इसको कहीं भी अपने साथ एक डिब्बी में लेके जा सकते हैं। ठीक है, छोटी सी गोली डालकर चूसे, आपका कैसा भी धंसका है वही दूर हो जाएगा। ये देखिए अक्सर सर्दी में धंसका हो जाता है, रात के समय भी काफ़ी तेज़ धंसका उठ जाता है गले में, तो ये इजीली आप एक गोली डालकर चूस सकते हैं। फिर से बता देती हूँ, थोड़ा सा अदरक का रस यानी 1 चम्मच रस, काफ़ी बड़ा टुकड़ा मैंने गुड़ का लिया है, थोड़ी हल्दी और अजवाइन आप डालकर आप इसकी शक्कर बना लीजिए। छोटी छोटी गोलियां बनाकर डब्बी में जब चाहे तब अपने पर्स में रख सकती हैं। गला बिल्कुल सही हो जाएगा।